हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से कमल एकेडमिक कोच में। आइए आज फिर से कुछ नया सीखते हैं। हेलो, वेरी गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। आज हम करेंगे साउंड ऑफ ई। लास्ट वीडियो में ही मैंने आपको साउंड ऑफ ई साउंड करवाए थे। उसमें मैंने आपको करवाया था PEN पेन, TEN टेन एंड BEN बैन। आज हम करेंगे HEN हैन, DEN den, HEN hand, DEN den, MEN man, hand, HEN hand, DEN den, MEN man।